নিতাই পদ কমল, কোটি চন্দ্র সুশীতল। নিতাই নিতাই পদ পদ কমল, কমল, কোটি চন্দ্র কোটি চন্দ্র সুশীতল। সুশীতল। যে ছায়া জগত জুড়া, যে ছায়া জগত জুড়ায় হেন নিতাই বিনে ভাই, রাধা কৃষ্ণ পাইতে না। রাধা কৃষ্ণ রাধা কৃষ্ণ পাইতে নাই। দৃঢ় করি ধরো নিতাইর পায়, করি ধরো নিতাই করি ধরো নিতাই পাই। সে সম্বন্ধ নাহি যার, বৃথা জন্ম গেল তার। সে সম্বন্ধ নাহি যার, জন্ম গেল তার। সেই পশু বড় দুরাচার, সেই পশু দুরাচার। নিতাই না বলিল মুখে, মজিল সংসার সুখে। নিতাই না বলি বলে, মজিল সংসার সুখে। বিদ্যাকুলে কি করিবে তার, বিদ্যা কুলে কি করিবে তার। অহংকারে মত্ত হইয়া, নিতাই পদ পাশরিয়া। অহংকারে মত্ত হইয়া, নিতাই পদ পাশরিয়া। অসত্যের সত্য করি মানি, অসত্যের সত্য করি মানি। নিতায়ের করুণা হবে ব্রজে, রাধা কৃষ্ণ পাবে। নিতাই করুণা হবে, ধরো নিতাই চরণ দুখানি, ধরো নিতাই চরণ দুখানি। নিতাইয়ের চরণ সত্য, তাহার সেবক নিত্য। নিতাই চরণ সত্য, তাহার সেবক নিত্য। নিতাই পদ সদা কর আস, নিতাই চরণ সত্য, নরতম বড় দুঃখী, নিতাই মোরে কর সুখী। নরতম বড় সুখী, নরতাই মোরে কর সুখী।
রাখো রাঙ্গা চরণের পাশে, রাখো হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ, কৃষ্ণ কৃষ্ণ হরে হরে, হরে রাম হরে রাম, রাম রাম হরে হরে, হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ, কৃষ্ণ কৃষ্ণ হরে হরে, হরে রাম হরে রাম, রাম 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 হরে হরে। तो पहला जो जो स्टैंजा है, नाउ ऑल ऑफ यू कैन अनम्यूट म्यूट योरसेल्फ, सॉरी। सो पहला जो स्टैंजा है उसका मीनिंग क्या है? नीताय पद कमल कोटि चंद्र सुशीतल, जे छाय जगत जुड़ाय, হ্যানো নিতাই বিনে ভাই রাধা কৃষ্ণ পাইতে নাই, দৃঢ় করি ধরো নিতায়ের পায়। দ্য লোটাস ফিট অফ লর্ড নিত্যানন্দ আর শেল্টার ওয়ার ওয়ান উইল গেট সুদিং মুন লাইট নট ওনলি অফ ওয়ান বাট মিলিয়ন্স অফ মুনস। ইফ দ্য ওয়ার্ল্ড ওয়ান্টস টু হ্যাভ রিয়েল পিস ইট শুড টেক শেল্টার অফ লর্ড নিত্যানন্দ। Unless one takes shelter under the shade of the lotus feet of Lord Nityananda, it will be very difficult for him to approach Radha Krishna. If one actually wants to enter into the dancing party of Radha Krishna, he must firmly catch hold of the lotus feet of Lord Nityananda. So, Balram ji hai, Nityanand Prabhu hai, so ये गुरु तत्व को रिप्रेजेंट करता है। विदाउट द मर्सी ऑफ गुरु वी कैन नॉट गेट कृष्ण। द सेकंड स्टैंजा, जे संबंध से संबंध जाही नाही जा, वृथा जन्म गेलो तार, সেই পশু বড় দুরাচা, নিতাই না বলিল মুখে, মজিল সংসার সুখে, বিদ্যাকুলে কি করিবে তার। সেকেন্ড স্ট্যান্ডার মিন্স এনিওয়ান হু হ্যাজ নট ইয়েট এস্টাবলিশড হিজ রিলেশনশিপ উইথ নিত্যানন্দ প্রভু is understood to have spoiled his valuable human birth. Such a human being is actually an uncontrollable animal. Because he never uttered the holy name of Nityananda, he has become merged into so-called material happiness. What can his useless education and family tradition do to help him? The third stanza, অহংকারে মত্ত হইয়া, নিতাই পদ পাশরিয়া, অসত্যের সত্য করি মানি, নিতাইয়ের করুণা হবে, ব্রজে রাধা কৃষ্ণ পাবে, ধরো নিতাই চরণ দুখানি। It means being maddened after false prestige and identification with the body. So, sabko is soch raha hai ki hum sharir hai. Aur is tarike se sharir se related sab kuch cheeze ko hum log apna maan rahe. Lekin hum log bhool gaye ki hum log atma hai. Aur atma ka eternal nature hai Bhagwan ka seva karna. राधा कृष्ण का सेवा करना, और राधा कृष्ण को अगर पाना है तो नित्यानंद प्रभु के मर्सी के बिना, कृपा के बिना हम लोग राधा कृष्ण को नहीं पा सकते।
नित्यानंद प्रभु और चैतन्य महाप्रभु के कृपा के बिना हम लोग राधा और कृष्ण के पास अप्रोच नहीं कर पाएंगे. यू मस्ट फर्स्ट अचीव द मर्सी ऑफ लॉर्ड नित्यानंद. व्हेन ही इज मर्सीफुल टुवर्ड यू देन यू विल बी एबल टू अप्रोच राधा कृष्ण. देयरफॉर यू शुड फर्मली ग्रास्प द लोटस फीट ऑफ लॉर्ड नित्यानंद. द फोर्थ वर्स नितायेर चरण सत्य ताहार सेवक नित्य निताय पद सदा करो आश नरतम बड़ दुखी निताय मोरे करो सुखी राखो रांगा चरणेर पाशे. तो नरोत्तम दास ठाकुर ये सॉन्ग लिखा है. द लोटस फीट ऑफ नित्यानंद आर नॉट इल्यूशन. इस दुनिया में हम लोग बहुत सारे इल्यूशनरी चीजें को हम लोग एक्चुअल मान के बैठते हैं. सोचते हैं कि हम लोग ये हैप्पीनेस देगा हमको, ये हमको एक्चुअल सेटिस्फेक्शन देगा, ऐसा हम लोग सोचते हैं. लेकिन उसको ट्राई करने के बाद हम लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और दैट इज इल्यूशन एक्चुअल. बट द लोटस फीट ऑफ लॉर्ड नित्यानंद, द लोटस फीट ऑफ लॉर्ड बलराम, इट इज नॉट इल्यूशन, इट इज रियलिटी. वन हु एंगेजेस इन द ट्रांसेंडेंटल लविंग सर्विस ऑफ नित्यानंद इज ऑल्सो ट्रांसेंडेंटल. निताय चरण सत्य ताहार सेवक नित्य. द सर्वेंट ऑफ कृष्ण इज एटर्नल एंड कृष्ण इज ऑल्सो एटर्नल. आवर रिलेशनशिप विथ कृष्ण इज ऑल्सो एटर्नल. वी हैव टेम्पोररिली फॉरगॉटन दैट रिलेशनशिप बट एक्चुअली दैट रिलेशनशिप इज एटर्नल. इट कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड दैट रिलेशनशिप. लेकिन मेटेरियल वर्ल्ड में आके हम लोग वो रिलेशनशिप को भूल चुके हैं और हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग मेटेरियल वर्ल्ड में ही परमानेंट एंजॉय करेंगे. ऑलवेज ट्राई टू कैच द लोटस फीट ऑफ लॉर्ड नित्यानंद. दिस नरोत्तम दास इज वेरी अनहैप्पी. देयरफॉर आई एम प्रेइंग टू लॉर्ड नित्यानंद टू मेक मी हैप्पी. माय डियर लॉर्ड प्लीज कीप मी क्लोज टू योर लोटस फीट. सो नरोत्तम दास ठाकुर का ये बहुत ही एक सुंदर प्रेयर नित्यानंद प्रभु के ऊपर जो बलराम जी से अभिन्न है. तो आज को बलराम जयंती का उपलक्ष्य में हम लोग बलराम जी के बारे में हम लोग सुनेंगे. कैसे बलराम जी, भगवान बलराम इस धराधाम पे मेटेरियल वर्ल्ड में आए हैं और कैसे जीवों को उद्धार कर रहा है. तो बलराम जी, भगवान बलराम, लॉर्ड बलराम इज द फर्स्ट एक्सपेंशन ऑफ कृष्ण. तो कृष्ण ओरिजिनल सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड है, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान. और उनका जो प्रथम एक्सपेंशन है वो है लॉर्ड बलराम. तो शिला प्रभुपाद को एक जन प्रश्न किया था कि बलराम जी और कृष्ण में अंतर क्या है. तो शिला प्रभुपाद answered दैट लॉर्ड बलराम इज व्हाइट कृष्ण. देयर इज नो अदर डिफरेंस बिटवीन कृष्ण एंड बलराम. बलराम इज व्हाइट कृष्ण. So Krishna is own expansion, self expansion, Swangsha is Balramji. The first expansion is Balramji. तो बलराम जी के कृपा के बिना, बलराम जी के मर्सी के बिना हम लोग वृंदावन को कभी appreciate नहीं कर पाएंगे. वृंदावन को कभी हम लोग समझ नहीं पाएंगे. तो पहले हम लोग देखेंगे कि जो कृष्ण है, चैतन्य महाप्रभु है,
तो इनमें क्या खासियत है बलराम जी नित्यानंद प्रभु, विल सी बाय वन एग्जांपल, एक एग्जांपल के माध्यम से हम लोग देखेंगे। मान लीजिए कोई एग्जामिनेशन देने गया है, परीक्षा देने गया है एग्जाम सेंटर में, तो कोई 60 नंबर का लिख के आया है, 60 नंबर करेक्ट लिख के आया है 100 में, तो कृष्ण जी अगर एग्जामिनर रहेगा जो कॉपी चेक करेगा तो 60 में 60 देगा, जो जितना करेक्ट आंसर लिखा है उतना नंबर उसको मिलेगा। कृष्ण जी अगर, भगवान कृष्ण अगर एग्जाम मतलब कॉपी चेकिंग करता है तो। अगर मान लीजिए चैतन्य महाप्रभु कॉपी चेकिंग करता है तो कोई 40 नंबर का करेक्ट लिखा है तो उसको 60 दे देगा, कोई 60 का करेक्ट लिखा है तो उसको 80 दे देगा, कोई 80 का करेक्ट लिखा है तो 100 दे देगा। तो कृष्ण से ज्यादा कृपालु है चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु कलयुग में आया है और कलयुग का जीव के लिए ज्यादा करुणा का, ज्यादा मर्सी का जरूरत है। कृष्णा जो क्वालिफाइड था उसको कृपा किया, जो क्वालिफाइड नहीं था द्वापर युग में जब आया था, जो क्वालिफाइड नहीं था उसको कृपा नहीं किया। कृष्णा एज इट इज देता है मार्क्स। चैतन्य महाप्रभु बोल रहा है कि आप आइए एग्जाम में बैठिए, हाँ लिखिए, कुछ लिखिए, पास करवा देंगे हम। अब आते हैं नित्यानंद प्रभु, अगर एग्जाम सेंटर में, भक्ति का एग्जाम सेंटर में अगर इनविजिलेटर है और कॉपी चेकर है, तो नित्यानंद प्रभु बोल रहा है कि आप बस एग्जाम सेंटर में आ जाइए, हाँ और बैठिए, बस कुछ लिखे कुछ ना लिखे कोई वो हम मैनेज कर लेंगे, सबको पास करवा देंगे। तो नित्यानंद प्रभु चैतन्य महाप्रभु से भी ज्यादा कृपालु है। चैतन्य महाप्रभु बोल रहा है कुछ लिखिए तब हम मैनेज करके पास करवा देंगे, नित्यानंद प्रभु बोल रहा है कि आके सिर्फ बैठिए एग्जाम हॉल में तो हम पास करवा देंगे। और नित्यानंद प्रभु से भी ज्यादा कृपालु है जगत गुरु श्रील प्रभुपाद। प्रभुपाद बोल रहे घर में ही रहो ठीक है। अभी जैसे देखिए आप सब लोग, हम लोग सब अपने अपने घर में ही हैं, लेकिन प्रभुपाद का कृपा देखिए हर घर घर में पहुंच गया है। तो नित्यानंद प्रभु से भी कृपालु है श्रील प्रभुपाद। जो नित्यानंद प्रभु का कृपा को सारा विश्व में लेके गया। आज हम लोग नित्यानंद प्रभु के बारे में नहीं जान पाते, बलराम जी के बारे में नहीं जान पाते, अगर श्रील प्रभुपाद 70 साल का उम्र में ये अटलांटिक ओशन क्रॉस करके अमेरिका जाके ये इस्कॉन मूवमेंट, ये प्रभुपाद, ये शिला श्री चैतन्य महाप्रभु का मूवमेंट इसको एस्टेब्लिश नहीं करता, 14 बार पूरा दुनिया का परिक्रमा करके ये हरे कृष्ण महामंत्र का और कृष्ण कॉन्शियसनेस का साइंस का अगर प्रचार नहीं करता तब हम लोग ये बलराम जी के बारे में, नित्यानंद प्रभु के बारे में हम लोग नहीं जान पाते। तो बलराम जी कलयुग में नित्यानंद प्रभु का रूप में आया। हैनो निताय बिने भाई राधा कृष्ण पाइते नाय, विदाउट द मर्सी ऑफ लॉर्ड नित्यानंद कैनॉट गेट राधा इन कृष्ण। तो कृष्ण है स्वयं रूप, भगवान जब घर पे है ओरिजिनल रूप में कब रहता है कोई, जब कोई घर में होता है तब वो उसका ओरिजिनल स्वरूप होता है। तो भगवान जब घर में है तो वो भगवान का ओरिजिनल स्वरूप है। सो कृष्ण इन वृंदावन इज स्वयं रूप।
वो घर है वृंदावन इज कृष्णस होम वॉट एवर ही लाइक्स ही कैन डू इन इन हिज होम ही डजंट हैव एनी रेस्ट्रिक्शंस व्हेन कृष्णा कम्स एज अवतार कृष्ण जब अवतार लेता है रामचंद्र के रूप में जब आता है तो मर्यादा से बंधा हुआ रहता है हर चीज नहीं कर सकता है बहुत सारे भक्त रामचंद्र जी से बोला कि मेरे से शादी कर लीजिए लेकिन रामचंद्र भगवान बोला कि नहीं मैं मर्यादा से बंधित हूँ एक ही शादी कर सकता हूँ तो कृष्णा मर्यादा का कोई बंधन नहीं है कृष्ण का वृंदावन में कृष्णा कुछ भी कर सकता है विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन बिकॉज ए पर्सन इन होम कैन डू एनीथिंग एज पर हिज विशेस He doesn't have any restriction. He doesn't have any maryada. So Krishna in home is Vrindavan Krishna, the original supreme personality of Godhead, the original Bhagwan is Krishna. And his first expansion is Lord Balaram. So expansion kaise hota hai? So we'll see that how expansion happens in the spiritual world kaise expansion hua aur is material world mein bhagwan kaise expand karta hai usko hum log thoda samjhenge to krishna ka pehla expansion hai balram ji to balram ji se char aur expansion aaya balram ji apne aap ko expand kiya sankarshan aniruddh pradyumn aur vasudev ये चार रूप में एक्सपेंड किया संकर्षण अनिरुद्ध प्रद्युम्न वासुदेव तो ये संकर्षण है ये जो चार संकर्षण अनिरुद्ध प्रद्युम्न वासुदेव में जो संकर्षण है उसको बोला जाता है मूल संकर्षण फर्स्ट संकर्षण मूल संकर्षण तो मूल संकर्षण से फिर चार ठो एक्सपेंशन हुआ है मूल संकर्षण से फर्स्ट एक्सपेंशन हुआ है नारायण और नारायण से और चार को एक्सपेंशन हुआ है सेम संकर्षण अनिरुद्ध प्रद्युम्न वासुदेव फिर से ये दो बार ये चतुर वो ये अवतार का एक्सपेंशन हुआ है तो पहले कृष्णा एक्सपेंड किया बलराम जी एक्सपेंड किया संकर्षण अनिरुद्ध प्रद्युम्न वासुदेव में और उसमें मूल संकर्षण ये एक्सपेंड किया नारायण का रूप में और नारायण एक्सपेंड किया फिर से संकर्षण अनिरुद्ध प्रद्युम्न वासुदेव में और इस बार ये वाला संकर्षण इनको बोला जाता महासंकर्षण महासंकर्षण से एक्सपेंड किया महासंकर्षण अपने आप को एक्सपेंड किया महाविष्णु में महाविष्णु अपने आप को एक्सपेंड किया गर्भोदक्षाय विष्णु में ये गर्भोदक्षाय विष्णु मेटेरियल वर्ल्ड में एक्सपेंड हुआ मेटेरियल वर्ल्ड में हर एक यूनिवर्स में गर्भोदक्षाय विष्णु रहता है और गर्भोदक्षाय विष्णु अपने आप को एक्सपेंड किया क्षीरोदक्षाय विष्णु में ये क्षीरोदक्षाय विष्णु सबका हृदय में परमात्मा का रूप में है अहम सर्वस्व प्रभु मत्ता सर्वम प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम पूरा भाव समन्वित तो ये परमात्मा का रूप में भगवान सबका हार्ट में अवस्थित हैं और सब कुछ देख रहा है भगवान और ये परमात्मा और कोई नहीं है शिरोदक्षाय विष्णु है तो इस तरीके से भगवान कृष्ण एक्सपेंड किया और सभी एक्सपेंशंस का स्रोत देखिए बलराम जी है फर्स्ट एक्सपेंशन से ही सब एक्सपेंशन हो रहा है तो जब भगवान अवतार लेता है तब
इस शिरोदक्षाय विष्णु से एक्सपेंशन होके अवतार लेता है। इसलिए ब्रह्मा जी और देवतागण कहाँ पे जाता है, क्षीर सागर में जाता है। क्षीर सागर में शिरोदक्षाय विष्णु क्षीर का सागर में सोया हुआ है। वहां पे ब्रह्मा जी और देवता लोग प्रार्थना करता है भगवान से, और उनका प्रार्थना को सुन के भगवान अवतार लेता है। तो क्षीरोदक्षाय विष्णु से एक्सपेंशन होके अवतार होता है। इसलिए विष्णु का एक्सपेंशन, जो भी अवतार होता है इसलिए दिखाया जाता है विष्णु का एक्सपेंशन। क्षीरोदक्षाय विष्णु से एक्सपेंशन होता है। लेकिन कृष्ण जब आता है, ब्रह्मा का एक दिन में कृष्ण एक बार आता है। जब कृष्ण आता है तब कृष्ण एक्सपेंड होके नहीं आता है। कृष्ण ऐसा नहीं है कि क्षीरोदक्षाय विष्णु का रूप में एक्सपेंड होके फिर आया, ऐसा नहीं है। कृष्ण स्वयं आता है, भगवान स्वयं आता है। कृष्ण इज नॉट अवतार, कृष्ण इज अवतारी। ब्रह्मा का एक दिन मतलब ब्रह्मा का एक दिन में टोटल 1000 बार ये सत्ययुग, त्रेतायुग, कलयुग और द्वापर युग, कलयुग, ये चार युग का जो साइकिल है 1000 बार रोटेट करता है ब्रह्मा का एक दिन में। इतना बड़ा ड्यूरेशन है ब्रह्मा का एक दिन। तो उस ब्रह्मा का एक दिन में एक ही बार आता है भगवान कृष्ण, और ब्रह्मा का एक दिन में भगवान चैतन्य महाप्रभु को एक ही बार आता है। सो वी आर वेरी लकी दैट कृष्ण केम इन दिस द्वापर युग एंड चैतन्य महाप्रभु केम इन दिस कलयुग। वी आर वेरी वेरी लकी। नेक्स्ट कलयुग में चैतन्य महाप्रभु नहीं आएगा, ना ही नेक्स्ट द्वापर युग में भगवान कृष्ण आएगा। फिर से 1000 कलयुग के बाद, 1000 द्वापर युग के बाद ब्रह्मा का नेक्स्ट दिन जब होगा तब आएगा। सो दिस इज वेरी स्पेशल कलयुगा एंड दिस इज अ वेरी स्पेशल अपॉर्चुनिटी। तो चैतन्य महाप्रभु हम लोग पंच तत्व के प्रेयर्स करते हैं। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवाशादि गौर भक्त वृंद। तो ये पंच तत्व का जो प्रेयर्स है, ये पंच तत्व क्या है उसको हम लोग समझेंगे। पंच तत्व ये तत्व है, ये दीज आर फाइव तत्वस। चैतन्य महाप्रभु है ईश्वर तत्व, ईश्वर तत्व है चैतन्य महाप्रभु, भगवान है चैतन्य महाप्रभु, कृष्ण स्वयं। नित्यानंद प्रभु इज स्वरूप तत्व, स्वरूप तत्व है भगवान का फर्स्ट एक्सपेंशन बलराम जी। गदाधर पंडित श्रीमती राधा रानी गदाधर पंडित का रूप में आया कलयुग में। ये पंच तत्व में एक जन गदाधर पंडित, श्री अद्वैत गदाधर। तो गदाधर है शक्ति तत्व। शक्ति तत्व मीन्स द एनर्जी ऑफ कृष्ण, द इंटरनल एनर्जी ऑफ कृष्ण इज श्रीमती राधारानी। श्रीमती राधारानी वी आर प्रेइंग इन हरे कृष्ण महामंत्र, वी आर प्रेइंग दिस हरे, इट इज रिप्रेजेंटिंग होम, इट इज रिप्रेजेंटिंग श्रीमती राधारानी। वी आर प्रेइंग टू श्रीमती राधारानी एंड कृष्ण, ओ श्रीमती राधारानी एंड कृष्ण प्लीज एंगेज मी इन योर सर्विस, दिस इज द मीनिंग ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र। तो शक्ति तत्व गदाधर पंडित श्रीमती राधारानी शक्ति तत्व। अद्वैत आचार्य है महाविष्णु। तो ये महाविष्णु अद्वैत आचार्य है अवतार तत्व, अवतार तत्व, अवतार भगवान का जितना भी अवतार, महाविष्णु एक अवतार है भगवान का। तो महाविष्णु आया अद्वैत आचार्य के रूप में, तो ये अवतार तत्व हुआ।
और शिवाश पंडित, शिवाश आदि गौर भक्त वृंद। शिवाश पंडित रिप्रेजेंट्स द जीव तत्व। शिवाश पंडित इज नो अदर देन, नॉन अदर देन नारद मुनि। नारद मुनि केम एज शिवाश पंडित एंड ही इज जीव तत्व, ही इज लिविंग एंटिटी। नारद मुनि नारदा जो सबको नारायण दे रहा है, जीवों को उद्धार कर रहे हैं, नारद मुनि नारायण को देखे, भगवान कृष्ण को देखे। तो नारद मुनि कलयुग में शिवाश पंडित का रूप में आया। तो यह है पंच तत्व। तो बलराम जी उनका कलर है व्हाइट, उनका उनका जो व्हाइटनेस है उसको कॉटन, कॉटन का जो व्हाइटनेस है उसके साथ कंपेयर किया जाता है कई बार। समटाइम्स इट इज कंपेयर्ड विद द व्हाइटनेस ऑफ कॉन्च शेल, दैट इज शंख। एक व्हाइट शंख जो होता है, एकदम पूरा व्हाइट शंख जो है, उसके कलर के साथ भी कभी कंपेयर किया जाता है। लाइक दैट द व्हाइटनेस ऑफ व्हाइट कलर ऑफ लॉर्ड बलराम। कृष्णा इज ब्लैकिश लाइक रेन क्लाउड, whereas Lord Balaram is white in color. Lord Balaram wears blue garment. He has a plow in his hand. एक हल होता है उनके हाथ में। भगवान का, कृष्ण का हाथ में क्या होता है? मुरली होता है, वेणु होता है, लेकिन बलराम जी का हाथ में प्लाव, हल होता है। हलधर भी बोला जाता है भगवान बलराम को। तो कृष्णा, कृष्णा का जो जब कृष्ण जब खड़ा होता है तो तीन जगह पे बेंड होता है कृष्ण का शरीर में। थ्री बेंड्स आर देयर, त्रिभंग ललितम। एंड कृष्णा'स डीलिंग्स आर आल्सो नॉट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। कृष्णा का एक बात में डबल मीनिंग होता है, स्ट्रेट फॉरवर्डली बात नहीं करता है कृष्णा, हर एक बात में डबल मीनिंग होता है। कृष्णा टेढ़ा है, काफी टेढ़ा है, इसलिए कृष्ण को पाना इतना आसान नहीं है। इसलिए चैतन्य महाप्रभु, नित्यानंद प्रभु का कृपा लगेगा। तो कृष्णा उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, टेढ़ा है काफी, लेकिन बलराम जी काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है। बलराम जी उतना टेढ़ा नहीं है। तो बलराम जी हर समय भगवान कृष्ण का सेवा कर रहा है। बलराम जी इज सर्विस, इन द मूड ऑफ सर्विस, ऑलवेज इन द मूड ऑफ सर्विस। पिछले अवतार में बलराम जी लक्ष्मण का रूप में आया, लक्ष्मण का रूप में रामचंद्र भगवान का सेवा किया, हर टाइम भगवान का सेवा किया। रामचंद्र भगवान जब जंगल में सीता मैया के साथ जा रहा था तो एवरी मोमेंट लक्ष्मण जी रामचंद्र भगवान का सेवा किया। 14 साल सोया नहीं। जब राम भगवान सोते थे तब उनको प्रोटेक्ट करता था लक्ष्मण जी। लक्ष्मण जी वो कौन है? बलराम जी के पहले अवतार, पिछले युग में बलराम जी का ही अवतार और रामचंद्र कृष्ण का अवतार। तो हर टाइम पे सेवा कर रहा है। तो रामचंद्र का अवतार में जब जब पूरा जब लीला खत्म हो गया, रामलीला, तब एक दिन लक्ष्मण जी छत पे, जो अयोध्या का छत पे एक बहुत कुछ सोच रहा था, चलते चलते बहुत सोच रहा था। तो राम भगवान आया, रामचंद्र जी आया, बोला कि लक्ष्मण तुम क्या सोच रहे हो? तो लक्ष्मण बोला कि मैं इस अवतार में आपका सेवा किया। रामचंद्र बोला कि हाँ,
हर टाइम पे मेरा सेवा किया। लेकिन लक्ष्मण जी बोला कि लेकिन बहुत बार ऐसा हुआ कि आपका कहीं पर असुविधा हुआ, कोई आपको इंसल्ट कर दिया, मैं जब प्रोटेस्ट करने गया तब मैं ज्यादा प्रोटेस्ट नहीं कर पाया, आप मेरे को चुप करवा देते थे, तो ये मेरे को अच्छा नहीं लगा। आपको कोई अगर इंसल्ट करता है तो मैं उसको प्रोटेस्ट करने जाता था और आप मेरे को चुप करवा देते थे। अगले अवतार में मैं इसलिए आपसे ये वर मांगता हूँ कि मैं आपका एल्डर ब्रदर, बड़े भाई का रूप में जन्म लो और आपका प्रोटेक्शन में पूरा खुल के प्रोटेक्ट कर पाओ, आपको कोई रेस्ट्रिक्शन ना रहे। तो बलराम जी देखिए भगवान कृष्ण का सेवा के लिए सोच रहा है हर टाइम पे। तो रामचंद्र जी बोला ठीक है, नेक्स्ट अवतार में तुम मेरा बड़े भाई का रूप में आएंगे। तो बलराम जी इज एल्डर, 15 डेज एल्डर देन कृष्ण, 15 दिन पहले जन्म लिया बलराम जी कृष्ण का। तो पांच रस होता है स्पिरिचुअल वर्ल्ड में। गोलोक वृंदावन स्पिरिचुअल वर्ल्ड का जो हाईएस्ट प्लेनेट है वो है गोलोक वृंदावन। इस मटेरियल वर्ल्ड में बहुत सारा प्लैनेट्स है, अनलिमिटेड यूनिवर्सेस आर देयर इन दिस मटेरियल वर्ल्ड एंड ईच एंड एवरी यूनिवर्स देयर आर अनलिमिटेड नंबर ऑफ प्लैनेट्स। सिमिलरली इन द स्पिरिचुअल वर्ल्ड देयर आर अनलिमिटेड नंबर ऑफ प्लैनेट्स, 3 times मोर देन द मटेरियल वर्ल्ड। जितना प्लैनेट मटेरियल वर्ल्ड में है उसको 3 times स्पिरिचुअल वर्ल्ड में है। तो स्पिरिचुअल वर्ल्ड का जो हाईएस्ट प्लैनेट है, सबसे ऊपर में जो प्लैनेट है उसका नाम है गोलोक वृंदावन, जहाँ पे भगवान कृष्ण विराजमान है। भगवान कृष्ण अपना नित्य लीला कर रहा है जहाँ पे। तो गोलोक वृंदावन में 5 रस होता है, 5 रस, 5 types ऑफ रिलेशनशिप्स आर देयर इन गोलोक वृंदावन। So these 5 types of relationships are the most prominent types of relationships which are there in Golok Vrindavan planet. तो ये 5 तरीके का जो रस या फिर relationships ये क्या क्या है हम लोग देखेंगे। तो सबसे lower level में, lower कुछ नहीं, spiritual world में सब कुछ बहुत high है, लेकिन स्पिरिचुअल वर्ल्ड में भी ग्रेडेशन है। ये 5 रस में, ये 5 रिलेशनशिप में सबसे नीचे है शांत रस। शांत रस मतलब यू कैन अंडरस्टैंड दैट, इसको कैसे एग्जांपल दिया जाए शांत रस को, लाइक फैन मतलब पंखा नहीं है, लाइक सचिन तेंदुलकर का फैन है बहुत, आप लोग में से कोई हो सकता है बहुत सचिन तेंदुलकर का फैन है। तो दिस इज ए शांतरस रिलेशनशिप, उनसे कोई मीटिंग नहीं हुआ कभी की, कभी भी ना तो कोई कुछ हुआ, लेकिन सचिन तेंदुलकर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा खिलाड़ी है, उनका खेल बहुत अच्छा लगता है, फैन ऑफ सचिन तेंदुलकर, दिस इज टाइप ऑफ रिलेशनशिप इज शांतरस टाइप ऑफ रिलेशनशिप। ये 5 type ऑफ रिलेशनशिप मटेरियल वर्ल्ड में भी एग्जिबिट होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ गोलोक वृंदावन में नहीं है, स्पिरिचुअल वर्ल्ड में है इसलिए मटेरियल वर्ल्ड में भी है, स्पिरिचुअल वर्ल्ड इज अ सोर्स। तो गोलोक वृंदावन में जो प्लांट्स एंड ट्रीज एंड रिवर्स ये शांत रस में है, द ट्रीज ऑफ वृंदावन गोलोक वृंदावन, द रिवर्स, द पॉन्ड्स,
the grass, they are in Shantaras. Like they are the fans of Krishna. Krishna is wonderful. Krishna is great. Just like we can understand about a great person of this world, we can relate. कृष्ण के बारे में जब कृष्ण का भगवान का शुद्ध भक्त जो है जब कृष्ण के बारे में सुनता है तो उनका सब लीला याद आ जाता है। हम लोग जैसे क्या है, हम लोग का प्रेजेंट स्थिति क्या है, कोई सचिन तेंदुलकर के बारे में सोचेगा, कोई एमएस धोनी के बारे में सोचेगा तो हर चीज याद आ जाएगा। अरे ये चीज ऐसा ऐसा रन बनाया था, ऐसा ऐसा किया था, ऐसा ऐसा कारनामा किया था। कोई सलमान खान के बारे में बोलेगा, कोई ऋतिक रोशन के बारे में बोले, सब याद आ जाएगा। वैसे जो प्योर डिवोटी है, शुद्ध भक्त है, कृष्ण का नाम सुनते ही कृष्ण जो जो लीला किया था सब याद आ जाता है एकदम डायरेक्टली। तो ये डिफरेंस है। हम लोग मेटेरियल वर्ल्ड में मेटेरियल हीरो के प्रति हम लोग अट्रैक्टेड है, और श्रील प्रभुपाद जैसे शुद्ध भक्त रियल हीरो लॉर्ड कृष्णा, लॉर्ड बलराम, इन लोगों के प्रति अट्रैक्टेड है, भगवान के प्रति अट्रैक्टेड है। तो शांत रस ये है। तो बलराम जी शांत रस में भी भगवान को पांचों रस में सेवा करता है। तो बलराम जी शांत रस में कैसे सेवा करता है भगवान कृष्ण का? भगवान का धाम जो है, भगवान जब आता है उनका धाम को लेके आता है। कृष्ण जब आया उनका गोलोक वृंदावन वो प्लैनेट एक्सपेंड किया इस मेटेरियल वर्ल्ड में, तब जाके गोलोक वृंदावन, वही वृंदावन का वो गोलोक वृंदावन का ही एक्सपेंशन है जो वृंदावन धाम है। जब रामचंद्र भगवान आता है तो उनका धाम को लेके आता है, अयोध्या धाम। स्पिरिचुअल वर्ल्ड में अयोध्या प्लैनेट है, उस प्लैनेट एक्सपेंड करता है। राम भगवान आता है उनके साथ वो प्लैनेट एक्सपेंड करके इस मटेरियल वर्ल्ड में भी आता है। और जब वो प्लैनेट एक्सपेंड करता है इस मटेरियल वर्ल्ड में, ऐसा नहीं है कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड में वो प्लैनेट वैनिश हो जाता है, ऐसा नहीं है। जब भगवान कृष्णा इधर पे आता है, ऐसा नहीं है कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड में गोलोक वृंदावन प्लैनेट वैकेंट हो गया, ऐसा नहीं है। ये अचिंत्य है, भगवान का अचिंत्य लीला है भगवान का। तो ये धाम है बलराम जी का एक्सपेंशन। तो धाम जो वृंदावन धाम ये शांत रस में है, तो क्या है, बलराम जी का एक्सपेंशन। और वृंदावन धाम एक लोटस फ्लावर का तरह है। लोटस फ्लावर कैसे होता है? लोटस फ्लावर contracts and expands, कर सकता है, expansion कर सकता है लोटस फ्लावर। तो वृंदावन धाम जब कृष्ण था इस मेटेरियल वर्ल्ड में, वृंदावन में जब लीला कर रहा था, तो धाम वृंदावन धाम एक्सपेंड करता था और कॉन्ट्रैक्ट करता था लोटस फ्लावर के जैसे। जब कृष्ण जब खेलने जाता था नंदगांव से बहुत दूर दूर पे, जब खेलने जाता था काम्यवन में खेलने जाता था, तो खेलने के बाद जब वापस आता था शाम के टाइम पे, उस टाइम पे धाम कॉन्ट्रैक्ट कर जाता था। ये डिस्टेंस बहुत ज्यादा है। कोई अगर वृंदावन धाम में गया है तो ये नंदगांव से काम्यवन बहुत डिस्टेंस है, लॉट्स ऑफ मेनी किलोमीटर्स डिस्टेंस। आने में वहां से पैदल आने में बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन धाम क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। तो 15 माइल्स बिकम्स 5 माइल्स, 5 माइल्स बिकम्स 1 माइल। तो कृष्णा जल्दी घर वापस आ जाए इसलिए धाम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। और जब डीमॉन्स अटैक करता था वृंदावन में, इतना डीमॉन्स आया, इतना असुर आया सामने वीक में, कृष्ण का आविर्भाव है, जन्माष्टमी है, कृष्ण कौन कौन सा असुर को मारा, क्या किया, वो भी हम लोग सुनेंगे।
तो कृष्णा जब असुर आता था तब धाम एक्सपेंड कर जाता था, कि असुर और कृष्ण में डिस्टेंस इंक्रीज हो जाए, द डिमॉन्स बिकम फार अवे फ्रॉम कृष्णा। तो धाम ऐसे एक्सपेंड करता है और कॉन्ट्रैक्ट करता है लोटस फ्लावर के तरह। तो बलराम जी का एक्सपेंशन है, भगवान का मंदिर, भगवान का जो वस्त्र है, ये बलराम जी का एक्सपेंशन है। बलराम जी का पूजा, भगवान का पूजा करने में जो भी चीज लगता है, प्रदीप लगता है, धूप लगता है, जो भी चीज है, बलराम जी का एक्सपेंशन है। मृदंग करताल ये बलराम जी का एक्सपेंशन है। ये शांत रस में है सब, बलराम जी शांत रस में भगवान कृष्ण का सेवा कर रहा है। शांत रस के ऊपर में है दास्य रस। दास्य रस में बलराम जी कैसे सेवा कर रहा है भगवान का, जब बलराम और कृष्ण खेल रहा होता है और कृष्ण बहुत थक गया है तो बलराम जी कृष्ण को ध्यान करता है, उनका पैर दबाता है। बहुत सुंदर एक पिक्चर है कृष्ण बुक में, बलराम जी कृष्ण का पैर दबा रहा है जब बहुत थक गया है कृष्ण खेलते खेलते। तो ये सेवा कर रहा है, दास्य मतलब सेवा करना। तो शांत रस मतलब कि हम लोग जैसे सचिन तेंदुलकर कोई फैन है तो ये शांत रस का रिलेशनशिप, और सचिन तेंदुलकर का घर में कोई सचिन तेंदुलकर का सेवा कर रहा है, सर्वेंट है उसका घर में, तो वो दास्य रस में है। सो ये सेवा करने का सेवक या दास्य रस। तो भगवान कृष्ण का घर में भी बहुत सर्वेंट्स हैं जो भगवान कृष्ण को सेवा करता है, माँ यशोदा को हेल्प करता है, भगवान कृष्ण को नहाने में, भगवान कृष्ण को ड्रेसिंग करने में हेल्प करता है माँ यशोदा को। लड़का लड़की दोनों तरीके का सर्वेंट्स है नंद भवन में। तो दास्य रस में है वो, दास्य रस, सेवक करना, सेवक। तो इसी तरीके से बलराम जी भगवान का सेवा करता है दास्य रस में, उनका पैर दबा के, उनको फैनिंग करके दास्य रस में सेवा करते हैं। दास्य रस के ऊपर है साख्य रस। फ्रेंडशिप रिलेशनशिप इज एक्चुअली कॉल्ड एज साख्य रस। अब सचिन तेंदुलकर के घर में कोई नौकर है वो तो दास्य रस में है उसके साथ, लेकिन विनोद कामले सचिन तेंदुलकर का फ्रेंड है वो साख्य रस में हो गया। तो इसलिए कृष्ण का फ्रेंड्स, कृष्ण का जितना भी फ्रेंड्स है साख्य रस में, कृष्ण के साथ खेलता है। और बलराम जी भी है फ्रेंड, कृष्ण का भाई है, फ्रेंड है, एक साथ खेलता है। जब एक बार ये उसको पीठ में चढ़ाता है, एक बार वो उसको पीठ में चढ़ाता है, कुश्ती करता है, कभी थप्पड़ भी मारता है एक दूसरे को। फ्रेंडली रिलेशनशिप में जोक्स करता है, फ्रेंडली रिलेशनशिप इज आल्सो देयर। लॉट ऑफ पास्ट टाइम्स आर देयर वेयर कृष्ण एंड बलराम आर एक्टिंग एज फ्रेंड्स, साख्य रस। कृष्ण का जो फ्रेंड्स है, मधुमंगल है, अर्जुन, अर्जुन सखा है, उसके बाद सुबल है, बहुत सारा फ्रेंड्स है कृष्ण का, किंकिनी, मेनी मेनी फ्रेंड्स आर देयर, स्तोक कृष्ण, कृष्ण का फ्रेंड्स है बहुत, मेन मेन फ्रेंड्स है, और बहुत सारा दूसरा फ्रेंड्स है कृष्ण का जो फ्रेंडली रिलेशनशिप में है कृष्ण के साथ साख्य रस में। इसके ऊपर है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस मतलब द फादर एंड मदर, जो जो बेटा का रूप में देखता है। सचिन तेंदुलकर का माँ उसको बेटा का रूप में देखेगा। सिमिलरली कृष्ण का जो मम्मी है मदर यशोदा, नंद महाराज बेटा का रूप में देखता है। वो वात्सल्य रस का रिलेशनशिप है वहां पर। तो वात्सल्य रस मतलब
to see somebody as one's son. That is Vatsalaras. The Vatsalaras mein sirf Nand Maharaj aur Yashoda Ma yahi nahi hai. Aur Balram ji ke liye Rohini Mata. Sirf yahi nahi hai. वृंदावन के गोलोक वृंदावन के जो भी एल्डरली गोपास हैं और गोपीज हैं वो कृष्ण को अपना बेटा का रूप में देखता था. बहुत सारे जो बुजुर्ग गोपिया थे और जो बुजुर्ग गोपास थे वो कृष्ण को सबको कृष्ण को अपना बेटा का रूप में देखता था. वृंदावन में ऐसा है कि अपना बच्चा को उतना इंपॉर्टेंस नहीं देता था कोई. कृष्ण को अपना बच्चा समझता था सब. एक बार क्या हुआ वृंदावन में, एक गोपी कुआ में पानी लेने गई. बाल्टी में कृष्ण के बारे में इतना सोच रहा था, सब गोपिया और सब वृंदावनवासी हर टाइम कृष्ण के बारे में सोचता रहता है. तो वो गोपी कृष्ण के बारे में सोचते सोचते क्या हुआ कि बाल्टी में जब पानी लेने जा रहा था, बाल्टी में अपना छोटा बच्चा को घुसा दिया और उसको कुआं में नीचे लगा दिया. नीचे वो चला गया और वो कृष्ण का थॉट में ये है. लेकिन कृष्ण भगवान का ये लीला है, भगवान सबको प्रोटेक्ट करता है. ऐसा नहीं कि कोई एक्सीडेंट हो गया था, कृष्ण इज ऑलवेज प्रोटेक्टिंग. So, ऐसा है कॉन्शियसनेस गोपिया का, अपना बच्चा को नहीं सोच रहा है, कृष्ण को सोच रहा है, कृष्ण के बारे में सोच रहा है. तो ये वात्सल्य रस. तो बलराम जी भी वात्सल्य रस में कृष्ण को सेवा करता है कई बार. तो बलराम जी कृष्ण को डांटता है जब कृष्ण मिट्टी खाता है. ब्रह्मांड घाट में कृष्ण मिट्टी खाया, अभी भी ब्रह्मांड घाट में है, अभी भी वो घाट है ब्रह्मांड घाट, हम लोग गए थे उधर पे. तो वो वहां पे वो लीला हुआ था, कृष्ण मिट्टी खाया, बलराम जी उसको डांटा. बलराम जी माँ यशोदा को जाके बोला, माँ यशोदा देखा कृष्ण को बुलाया कि तुम मिट्टी खाया है, मुंह खोलो. तो मुंह खोला तो पूरा ब्रह्मांड देखा. तो ब्रह्मांड दिखा दिया माँ यशोदा को कृष्ण. लेकिन माँ यशोदा ऐसा नहीं कि कृष्ण को भगवान समझने लगा. माँ यशोदा के लिए कृष्ण अपना बेटा ही है, भगवान नहीं है. गोलोक वृंदावन में गोलोक ब्रजवासी कृष्ण को अपना जो रिलेशनशिप है, शांति रस, वात्सल्य रस, साख्य रस, रिलेशनशिप को प्रायोरिटी देता है. ऐसा नहीं कि भगवान भगवान का रूप में ज्यादा प्रायोरिटी नहीं देता है. और अपना अपना जो रिलेशनशिप है भगवान के साथ, कृष्ण के साथ, उसमें ही मेन फोकस रखता है. भले ही कृष्णा अपना मुंह में ब्रह्मांड दिखा दिया है, लेकिन माँ यशोदा के लिए कृष्णा अपना बच्चा ही है, भगवान नहीं है. ये है ब्यूटी ऑफ वृंदावन, दिस इज द ग्रेटनेस ऑफ वृंदावन. हम लोग ये इमिटेट नहीं कर सकते, हम लोग ये कॉपी नहीं कर सकते. हम लोग को तत्व जानना है, कृष्ण भगवान है. धीरे धीरे हम लोग जब प्यूरिफाइड होंगे और जो रागानुगा भक्ति का स्तर में जब पहुंचेंगे, तब हम लोग का रिलेशनशिप एस्टेब्लिश होगा भगवान से. हम लोग कौन सा रस में है वो रिलेशनशिप हम लोग को रिवील्ड होगा. तो बहुत ही हायर स्टेज है वो. लेकिन अभी इस स्टेज में हम लोग को ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम लोग भी ब्रजवासी की तरह हम लोग इमिटेट करें, ब्रजवासी को कॉपी करें. वी कैन नॉट कॉपी द ब्रजवासी, दे आर इन वेरी हाई लेवल. तो ये दास्य रस. तो बलराम जी कृष्ण का जब स्विमिंग करता था, तो ज्यादा डीप वाटर में जब चला जाता था कृष्ण, तो बलराम जी उनको लेके आता था वापस. उनको डांटता था कि मत जाओ ज्यादा स्विमिंग, ज्यादा डीप वाटर में मत जाओ, यमुना में नजदीक रहो, बैंक के नजदीक रहो. तो दास ये वात्सल्य रस है, एक्टिंग लाइक ए पेरेंट.
जब गोवर्धन पर्वत में कृष्णा ज्यादा ऊंचा में उठ जाता था तब उनको बलराम जी उनको डांट के नीचे लाता था, ज्यादा ऊपर मत चढ़ो, गोवर्धन का पेड़ में मत चढ़ो, ज्यादा गोवर्धन का ज्यादा फल उल मत खाओ, कोई फल अगर जहरीला फल है तो मुश्किल हो जाएगा। इस तरीके से कृष्ण को प्रोटेक्ट करता था एक पेरेंट का तरह। ये है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस में भी बलराम जी सेवा किया कृष्ण को। और सबसे ऊपर है माधुर्य रस। इन द स्पिरिचुअल वर्ल्ड द हाईएस्ट रिलेशनशिप इज माधुर्य रस, दैट इज द रिलेशनशिप ऑफ लवर एंड बिलवेड। द गोपीज ऑफ वृंदावन दे आर इन दैट रिलेशनशिप विद कृष्णा, इन द रिलेशनशिप ऑफ लवर। श्रीमती राधारानी इज इन द रिलेशनशिप विद कृष्णा इन माधुर्य रस। दिस इज द हाईएस्ट अमंगस्ट ऑल टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप्स। तो बलराम जी भी अपने आप को एक्सपेंड करता है अनंग मंजरी का रूप में। अनंग मंजरी जो एक गोपी है, राधा रानी का असिस्टेंट है, सो अनंग मंजरी बलराम जी का एक्सपेंशन है। तो गोपिया माधुर्य रस में कृष्ण को सेवा करता है। तो बलराम जी भी अनंग मंजरी के रूप में एक्सपेंड करके माधुर्य रस में भगवान का सेवा करता है। तो ये पांचों रस में बलराम जी कृष्ण का सेवा करता है। दिस इज द ग्रेटनेस ऑफ लॉर्ड बलराम। तो नित्यानंद प्रभु बलराम जी नित्यानंद प्रभु का रूप में आया तो बहुत कृपालु था नित्यानंद प्रभु। जगाई माधाई को उद्धार किया नित्यानंद प्रभु। ड्रंकर्ड था, सबसे पापी आदमी था नदिया में, नवद्वीप में। जगाई माधाई उनका उद्धार किया नित्यानंद प्रभु। सबका घर में जाके सबका पैर पकड़ता था कि आप हरे कृष्ण महामंत्र का जप कीजिए, आप चैतन्य महाप्रभु का गौरांग महाप्रभु का नाम लीजिए। लह गौरांगेर नाम रे, जय जन गौरांग भजे से हयामार प्राण रे। तो गौरांग महाप्रभु का नाम लेने बोला गौरांगा। नित्यानंद प्रभु सबको रिक्वेस्ट कर रहा है, सबका घर में जाके उनका पैर पकड़ रहा है, कृष्ण का नाम लीजिए, गौरांग महाप्रभु का नाम लीजिए, टेक द नेम ऑफ लॉर्ड गौरांगा। तो इतना कृपालु है नित्यानंद प्रभु। तो बलराम जी ये क्या रिप्रेजेंट करता है? बलराम जी रिप्रेजेंट्स आदि गुरु। ही इज द ओरिजिनल गुरु बलराम जी। ये गुरु तत्व को रिप्रेजेंट करता है। तो देवकी का गर्भ में छह पुत्र का पहले जन्म हुआ और छह हरेक पुत्र को कंस ने मार दिया। एक के बाद एक करके हर एक पुत्र को कंस ने मार दिया। जब सातवां पुत्र आया, सातवां पुत्र कौन था देवकी का गर्भ में? Can anyone tell? है प्रभु बलराम माया जोगो माया बलराम नो सातवां पुत्र बलराम जी। बलराम जी आया सातवां पुत्र के रूप में। तब कृष्णा जोगमाया देवी को आदेश किया कि आप बलराम जी को देवकी का गर्भ से ट्रांसफर कीजिए रोहिणी का गर्भ में।
तो जोग माया देवी बोला कि अरे जोग माया देवी बोली कि तो ये भगवान बलराम जी है, मैं कैसे छू सकता हूँ उनको, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, ये तो आपका एक्सपेंशन है। तब कृष्ण बोला कि आई एम एम्पावरिंग यू, मैं आपको एम्पावरमेंट दे रहा हूँ, मेरा एम्पावरमेंट से आप ये काम कर सकेंगे। तब योग माया देवी तब सशक्त हो गया ट्रांसफर करने के लिए। किनको ट्रांसफर करने के लिए? बलराम जी को, देवकी का गर्भ से रोहिणी का गर्भ। और कृष्ण बोला कि आप देवकी का गर्भ में जन्म लीजिए ट्रांसफर करने के बाद, और मैं फिर आठवां पुत्र का रूप में देवकी का गर्भ में आऊंगा। तो जैसे जैसे जोगमाया देवी ये कार्य किया, कृष्ण का इंस्ट्रक्शन फुलफिल किया, तो कृष्णा उनके ऊपर बहुत खुश था। इसलिए कृष्णा बोला कि तुम्हारा पूजा कलयुग में बहुत होगा, इसलिए इतना दुर्गा पूजा काली पूजा पूरा एकदम धूमधाम से होता है। कृष्ण का सेवा किया था जोग माया देवी, दुर्गा देवी का ओरिजिनल फॉर्म है जोग माया देवी, जोग माया देवी का एक्सपेंशन है दुर्गा देवी काली देवी। कृष्ण का सेवा किया था, कृष्ण ने बेनेडिक्शन दिया कि तुम्हारा बहुत पूजा होगा कलयुग में, इसलिए इतना पूजा होता है। तो बलराम जी आया, देवकी का गर्भ में बलराम जी आया, उसके बाद कृष्ण आया। तो जब कंस आया, देखा कि मिस कैरेज हो गया है, और फिर देखा कि एक गर्ल चाइल्ड है, उनको जब मारने गया तो दुर्गा देवी प्रकट हो गया। तो दुर्गा देवी बोला, कंस को बोला कि तुम्हारा मृत्यु आने वाला है, आठवां पुत्र का जन्म हुआ, कृष्ण का जन्म हुआ, फिर कृष्ण को ट्रांसफर किया गया, वो हम लोग अगले वीक में हम लोग उसमें डिटेल्स में देखेंगे। तो इस लीला से हम लोग को ये समझना है कि देखिए बलराम जी क्यों आया, उस रोहिणी का गर्भ में डायरेक्टली जा सकता था, लेकिन देवकी का गर्भ में फॉर ए ब्रीफ टाइम था, देवकी का गर्भ में क्यों था, क्योंकि बलराम जी रिप्रेजेंट्स गुरु। जब तक किसी का जीवन में गुरु नहीं आएगा, तब तक उसका जीवन में कृष्ण आना इम्पॉसिबल है। विदाउट एक्सेप्टिंग गुरु, वन विल नेवर एवर गेट कृष्ण। दिस इज एब्सोल्युटली, इट इज एब्सोल्यूट फैक्ट एक्चुअली। विदाउट गुरु कृष्ण को मिलना पॉसिबल नहीं है। बलराम जी रिप्रेजेंट्स द गुरु तत्व। गुरु हम लोग का हृदय से, हार्ट से 6 अनर्थ को रिमूव करता है और कृष्ण को देता है। जब जीवन में गुरु आ गया तो समझो कृष्ण आना एकदम तय है। और जिसका जीवन में गुरु नहीं आया, जो गुरु एक्सेप्ट नहीं किया है, उसका जीवन में कभी कृष्ण आना इम्पॉसिबल है जीवन में। तो गुरु मेनली दीक्षा गुरु होता है, शिक्षा गुरु होता है। तो हम लोग उस बारे में बाद में देखेंगे। तो मैं और कुछ लीला बताऊंगा द्वारका में जो हुआ था, बलराम जी का लीला। बहुत कुछ कुछ स्पेशल लीला है बलराम जी का द्वारका में जो अनुष्ठित हुआ था। द्वारका में अनिरुद्ध, कृष्ण का एक पुत्र है अनिरुद्ध, तो अनिरुद्ध का जब मैरिज सेरेमनी हुआ था, तो वहां पे बलराम जी
बलराम जी वहां पे था अनिरुद्ध का मैरिज होने का अवसर में। तो रुक्मी, रुक्मी है रुक्मिनी का भाई, रुक्मी बहुत एनवियस था कृष्ण के प्रति, कृष्ण को एकदम पसंद नहीं करता था रुक्मी। तो रुक्मिनी कृष्ण का वाइफ है, सबसे प्रमुख वाइफ रुक्मिनी, सत्यभामा, जाम्बवती, दीज आर द मेन वाइफ्स ऑफ कृष्ण इन द्वारका। तो रुक्मी का जो भाई रुक्मिनी देवी का जो भाई रुक्मी, वो एक चेस मैच का ऑर्गेनाइज किया बलराम जी के साथ। रुक्मी, रुक्मी ना तो कृष्ण को पसंद करता था ना तो बलराम जी को पसंद करता था। रुक्मी सोचता था कि अरे ये सब ग्वाल बाल है, इन लोगों को चेस खेलना नहीं आता है, इन लोगों को तीर चलाना नहीं आता है, कृष्ण और बलराम ये तो ग्वाला है, इनको बुद्धि कम है, तो चेस मैच करवाते हैं, बलराम जी हार जाएगा, ऐसा सोचा रुक्मी। चेस मैच का ऑर्गेनाइज किया। तो चेस मैच में जब रुक्मी, रुक्मी और बलराम जी जब चेस मैच खेल रहा है, तब तो दांव लगाया गया, बेट लगाया गया। फर्स्ट बेट में 10,000 gold coins, 10,000 gold coins का बेट लगाया गया पहला दांव में चेस मैच का। तो पहला चेस मैच रुक्मी जीत गया, 10,000 gold coin हार गया बलराम जी। और सब जो राजा था और भी राजा लोग देख रहा था वहां पे, कलिंगा का एक राजा था, वो भी बहुत बलराम जी को पसंद नहीं करता था। रुक्मी जब जीत गया 10,000 gold coin, बहुत हंस रहा था करके, बहुत ज्यादा दांत दांत निकल के हंस रहा था बहुत, कलिंगा का राजा। और रुक्मी फिर से दांव लगाया 10,000 gold coin का, फिर से जीत गया रुक्मी, बलराम जी हार गया। फिर कलिंगा का राजा बहुत हंसने लगा, और दूसरे भी बहुत सारे राजा लोग हंसने लगा। तो नेक्स्ट दांव लगाया 1,00,000 gold coin का दांव लगाया, फिर से बलराम जी हार गए, फिर से दूसरा लोग सब राजा लोग सब हंसने लगा, कलिंगा का राजा और ज्यादा हंसने लगा। तो फिर तो सब सोच लिया कि बलराम जी नहीं खेलेगा कुछ, ये नहीं करेगा, बलराम जी नहीं खेलेगा। तो फिर से 1,00,000 का फिर से दांव लगाया गया, 1,00,000 gold coin का। इस बार बलराम जी जीत गया, बलराम जी जीत गया इस बार। रुक्मी नहीं मानेगा, ऐसा नहीं हो सकता है, तुमको खेलने नहीं आता है, कुछ नहीं आता है, नहीं जीता है। तो बलराम जी बोला देखो हम जीत गए, एकदम पूरा रूल्स एंड रेगुलेशंस के अनुसार हुआ है चेस का। रुक्मी नहीं मान रहा है, नहीं मान रहा है। तो बलराम जी बोला फिर ठीक है, फिर से खेलेंगे, इस बार 1,000,000 gold coins, 10,00,000 gold coins का दाव लगाया, जो जीतेगा 10,00,000 gold coin उसको मिलेगा। फिर इस बार भी फिर बलराम जी जीत गया। रुक्मी मान ही नहीं रहा है कि जीत गया, पूरा एकदम फेयर एंड स्क्वायर हार गया रुक्मी, बलराम जी जीत गया, रुक्मी नहीं मान रहा है। 1,10,000 gold coins का वो जीत गया बलराम जी। तो आकाशवाणी हुआ, आकाशवाणी बोला कि बलराम जी जीता है, रुक्मी तुम हार गया है, मान लो अपना हार। रुक्मी नहीं मान रहा है, नहीं मान रहा है, उल्टा फुल्टा बोल रहा है। बलराम जी को आया गुस्सा, क्रोध। बलराम जी गदा निकाला, वहीं पे सिर पे प्रहार किया रुक्मी का, वहीं पे रुक्मी मर गया, वहीं पे ढेर हो गया, खत्म हो गया रुक्मी का कहानी। इस तरीके से बलराम जी रुक्मी का वध किया।
और कलिंग का राजा का पूरा वही गदा से पूरा दांत तोड़ दिया, पूरा बहुत हंस रहा था कलिंग का राजा, गदा से पूरा दांत तोड़ दिया। अब के लेओ कितना हंसना है। और दूसरे राजा लोग जो भी थे उन लोगों को पकड़ पकड़ के पीटा। तो ये बलराम जी नॉट वेरी प्लेफुल। तो रुक्मी अपना हार नहीं मान रहा था, इतना आकाशवाणी होने के बाद भी नहीं मान रहा। तो उनका अहंकार था, प्राइड था, प्लस इतना उनको एनवी भी था भगवान से, बलराम जी से भी। अंत में वध किया बलराम जी रुक्मी का। तो एक बार बलराम जी का भी अपना गोपी है, कृष्ण का अपना गोपी है, बलराम जी का भी अपना गोपी है। बलराम जी का भी अपना रासलीला होता है और कृष्ण का भी अपना रासलीला होता है। दे हैव देयर ओन सेट ऑफ गोपीज। तो एक बार बलराम जी, ये वृंदावन का लीला है ये वाला, ये द्वारका का नहीं है। तो बलराम जी एक बार अपना गोपी के साथ नृत्य किया, रासलीला किया। तो रासलीला करने के बाद तो एक स्पेशल टाइप का ड्रिंक बलराम जी को बहुत पसंद है, वो है वारुनी, स्पेशल टाइप ऑफ ड्रिंक, वेरी वेरी स्पेशल टू लॉर्ड बलराम। तो वारुनी पी के रासलीला में अंशग्रहण किया तो बलराम जी। तो रासलीला खत्म होने के बाद बलराम जी यमुना को बुलाया, यमुना मेरे पास आओ। यमुना को बुलाया बलराम जी, वारुणी पी के इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में था बलराम जी। यमुना सोची कि बलराम जी पूरा इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में है, बलराम जी के पास नहीं आया यमुना जी। तो बलराम जी उनका हल निकाला और यमुना जी को पूरा एकदम टानने लगा, पूरा एकदम खींचने लगा पूरा। यमुना जी तुरंत समझ गया कि भगवान है, बलराम जी है। तो गलती माफी मांगा और उनके पास आया, उनका सेवा किया। तो ये बलराम जी। तो बलराम जी वृंदावन लीला में धेनुकासुर का वध किया था। धेनुकासुर वो रिप्रेजेंट करता है लास्ट काम को, रिप्रेजेंट करता है धेनुकासुर। धेनुकासुर का वध किया बलराम जी। दिविद गोरिला का वध किया। दिविद गोरिला ये जो दिविद गोरिला है बहुत मिस्चीवियस था, बहुत बदमाशी कर रहा था इसमें वृंदावन में। गोपियों का ऊपर पेड़ उठा के फेंक देता था, गोपियों का ऊपर डिस्टर्ब करता था। और गोपियों का सामने जानबूझ के नंगा हो जाता था, डिस्टर्ब करता था। तो बलराम जी बोला ठीक है हम देखते हैं। दिविद गोरिला का उनको पांच मारा दिविद गोरिला को, दिविद गोरिला का खत्म हो गया कहानी। बलराम जी उनका वध किया। दिविद गोरिला रिप्रेजेंट्स एंगर। तो बलराम जी का और लीला है, एक तो स्पेशल फर्स्ट टाइम है। तो बलराम जी कृष्ण का एक पुत्र है, उनका नाम है सांबा। सांबा कृष्ण का एक जो वाइफ है जाम्बावती का पुत्र है सांबा। तो सांबा बहुत थोड़ा मिस्चीवियस था, थोड़ा वो मतलब नौटंकी थोड़ा ज्यादा करता था सांबा। तो जाम्बावती का लड़का था सांबा। तो सांबा क्या किया, दुर्योधन उधर हस्तिनापुर में, दुर्योधन
अपना बेटा का बेटी का शादी करवा रहा था। दुर्योधन का बेटी का नाम था लक्ष्मणा। बेटी का स्वयंवर किया, स्वयंवर सेरेमनी किया, और सांबा उस स्वयंवर सेरेमनी में जाके लक्ष्मणा को किडनैप कर लिया, लक्ष्मणा को लेके भाग गया। और दुर्योधन बहुत गुस्सा गया, दुर्योधन भीष्म पितामह बहुत गुस्सा गया, बोले कि ये सांबा को पकड़ो, इतना बड़ा दुस्साहस किया। सांबा को पकड़ लिया वो लोग और सांबा को जेल में घुसा दिया, बंदी बना दिया, हाउस अरेस्ट कर दिया सांबा को। तो सांबा कृष्ण का बेटा है। खबर पहुंचा कृष्ण के पास, कृष्ण बलराम जी को बोला कि देखिए मेरा बेटा को बंदी बना लिया है, तुम जाओ, आप जाइए, देखिए क्या हो सकता है। बलराम जी बोला ठीक है, कोई चिंता मत करो, हम जाते हैं हस्तिनापुर, सांबा को लेके आते हैं। हस्तिनापुर में गया, बलराम जी बहुत अच्छा से बोला कि सांबा को वापस कर दो, गलती हो गया, ठीक है अभी वापस कर दो, कृष्ण का बेटा है। तो दुर्योधन बोला कि नहीं, वापस नहीं करेंगे। तो बलराम जी बोला कि हम अच्छा से बोल रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ तुम मेरा बात को ठुकरा दोगे। तो हल निकाला बलराम जी और पूरा हस्तिनापुर शहर को यमुना नदी में डुबाने लगा, ड्रैग कर दिया पूरा, एकदम हस्तिनापुर शहर को पूरा यमुना के तरफ खींचने लगा। पूरा सब दुर्योधन और उसका पार्टी बहुत डर गया। ठीक है कोई चिंता मत कीजिए, हम सांबा को वापस करते। तो बलराम जी सो उनको बात मनवाने का अलग स्टाइल है उनका। तो यही बलराम जी, सोचिए यही बलराम जी नित्यानंद प्रभु का रूप में जब आया तो सबका पैर पकड़ रहा है, जगाई माधाई का उद्धार कर रहा है। जगाई माधाई जो माधाई है उनका उनका माथे में मार दिया, खून निकलने लगा, फिर भी कुछ नहीं किया नित्यानंद प्रभु। चैतन्य महाप्रभु को रिक्वेस्ट किया कृपा कीजिए, बलराम जी सोचिए बलराम जी इतना कृपालु नहीं था, बलराम जी नित्यानंद प्रभु के जैसे, तो उनका अलग ही स्टाइल था बात मनाने का। तो लास्ट एक लीला बोलेंगे हम, ये बहुत ही एक स्पेशल लीला है, मेरा बहुत स्पेशल फेवरेट एक लीला है बलराम जी का बारे में। तो बलराम जी जब कुरुक्षेत्र का युद्ध हो रहा था तो बलराम जी बोला कि मैं ये युद्ध में पार्टिसिपेट नहीं करूँगा, मेरे को इतना युद्ध अच्छा नहीं लगता है, ये हम पिलग्रिमेज में जाएंगे, बहुत सारा धाम में हम घूमते रहेंगे, पूरा भारतवर्ष का धाम पे घूमते रहेंगे और मैं पार्टिसिपेट नहीं करूँगा कुरुक्षेत्र का युद्ध में, भाई भाई में युद्ध ये देख नहीं सकता मैं। बलराम जी फिर पिलग्रिमेज में चला गया, तीर्थ भ्रमण में चला गया। इधर कुरुक्षेत्र का युद्ध हो रहा है और तीर्थ भ्रमण में है बलराम जी, घूम रहा है और करते करते एक ऋषि मुनियों का 88,000 ऋषिज और रोमहर्षण सूत से भगवान के बारे में भागवत सुन रहा था। रोमहर्षण सूत 88,000 सेजेस को भागवतम, श्रीमद् भागवतम का विज्ञान सुना रहा था। वहां पे बलराम जी आया
रोमहर्षण सुत भगवान का वो भी बहुत बड़े भक्त था, रोमहर्षण सुत, तो उनके पास से सुन रहा था 88,000 सेजे सुनकर मुख से सुन रहा था, भागवत कथा सुन रहा था। तो बलराम जी आया उस असेंबली में, पूरा सबके सब 88,000 सेजेस उठ के खड़ा हो गया कि भगवान आया है, रेस्पेक्ट देना है, बलराम जी आया है, रेस्पेक्ट करना है, सबको खड़ा हो गया। लेकिन रोमहर्षण सुत जो व्यासासन में बैठा हुआ था वो उठ के खड़ा नहीं हुआ, कुछ भी नहीं किया, ना तो प्रणाम किया, ना तो कुछ एक्नोलेज किया, चुपचाप मतलब वहीं पे वहीं के बैठे रह गए। रोमहर्षण सुत कुछ रेस्पेक्ट नहीं दिखाया बलराम जी के प्रति जो भगवान है। तो बलराम जी देखा कि इनका हृदय में बहुत प्राइड आ गया है, अहंकार आ गया है, ऐसा अहंकार ठीक नहीं है व्यासासन में बैठ के। यद्यपि रोमहर्षण सुत भगवान का भक्त था लेकिन प्राइड हो गया था उनके मन में, तो बलराम जी उनके लिए एक प्लान रखा अलग से। बलराम जी वहीं पे एक ठो घास का तिनका उठा लिया, अ ब्लेड ऑफ ग्रास, एक घास का तिनका उठा के रोमहर्षण सुत का शरीर में टच किया। रोमहर्षण सुत का शरीर में टच किया तो रोमहर्षण सुत का मस्तक शरीर से अलग हो गया, वध हो गया रोमहर्षण सुत। वहीं पे रोमहर्षण सुत का अंत हो गया। भगवान का पावर देखिए, एक तो ग्रास छोटा सा तिनका घास को अगर टच कर दिया तो वही तलवार का काम कर गए। ये कृष्ण का इनकॉन्सिबल पावर। तो रोमहर्षण सुत का जब वध हो गया ऐसे, तो 88,000 सेजेस वो लोग बोला कि हम लोग किससे सुनेंगे, हाँ इनसे हम लोग सुन रहे थे भगवान के बारे में, अभी इनका वध हो गया हम लोग किनसे सुने। तो बलराम जी बोला ठीक है, आप लोग अगर चाहते हो कि इनको जिंदा कर दे फिर से तो हम कर देते हैं जिंदा। तो सेजेस ने बोला, ऋषि मुनियों ने बोला, नहीं नहीं आप जो किए हैं वो सही है, भगवान है आप, आपका थिंकिंग हम लोग का थिंकिंग से ऊपर है, आपका जो प्लानिंग है वो परफेक्ट है, आप जो किए हैं सही है ठीक है, लेकिन आप किसी दूसरे को बैठाइए उनके जगह। तो रोमहर्षण सुत का बेटा जो सुत गोस्वामी है, सुत गोस्वामी को भगवान बलराम जी वो व्यासासन में बैठाया, और सुत गोस्वामी भागवतम का जो भागवतम सुनाया ये 88,000 ऋषि मुनियों को, 88,000 ऋषि मुनियों को। सुत गोस्वामी बहुत फेमस है, रोमहर्षण सुत का बेटा है वो। सुत गोस्वामी शौनक आदि ऋषि को भागवतम सुनाया। तो ये देखिए भगवान बलराम जी का ये लीला, और जो ऋषि मुनि बोला कि आप तो एक ब्राह्मण का वध किए, आपको पाप लगा है रोमहर्षण सुत का, तो भगवान बलराम बोला कि बलराम जी बोला आप प्रायश्चित बोलिए। तो सुत सभी ऋषि मुनि बोला कि आप जैसे पिलग्रिमेज कर रहे हैं, तीर्थ भ्रमण कर रहे हैं, वही से ही तीर्थ भ्रमण करते रहिए तो आपका पाप चला जाएगा। भगवान पे कोई पाप नहीं लगता है, भगवान जो भी करता है वो ट्रांसेंडेंटल है, स्पिरिचुअल है, फिर भी लोगों को शिक्षा देने के लिए तो पाप नहीं करना चाहिए। तो ये बलराम जी, तो वही बलराम जी जब आता है कलयुग में नित्यानंद प्रभु का रूप में, कितना कृपालु है, कोई हत्या नहीं किया नित्यानंद प्रभु, उनका सिर में मार दिया फिर भी कृपा किया जगाई मधाई को,
नो किलिंग बिजनेस इन कलियुगा। कलियुग में अगर एक जन को मारना पड़ेगा तो सबको मारना पड़ेगा, सब लोग डिमोन है कलियुग में। तो कलियुग में चैतन्य महाप्रभु, नित्यानंद प्रभु, दे आर नॉट इन किलिंग बिजनेस, दे आर किलिंग द डेमोनियक मेंटेलिटी, दे आर किलिंग द डेमोनियक मेंटेलिटी, दे आर नॉट किलिंग द पर्सन, दे आर किलिंग द डेमोनियक मेंटेलिटी इन द हार्ट ऑफ द पर्सन सिंपली बाय चैंटिंग ऑफ द हरे कृष्ण महामंत्र। दैट इज वाई वी चैंट द पंचतत्व मंत्र बिफोर द हरे कृष्ण महामंत्र। इट इज सो एसेंशियल टू सीक द मर्सी ऑफ लॉर्ड चैतन्य महाप्रभु एंड लॉर्ड नित्यानंद प्रभु। कुरुक्षेत्र का युद्ध भूमि में लास्ट में भीम दुर्योधन का वध किया, उनका वेस्ट का नीचे में थाई में गदा प्रहार करके दुर्योधन का। तो ये रूल्स का अगेंस्ट में था, युद्ध का रूल्स का अगेंस्ट में था। बलराम जी का शिष्य था दुर्योधन, बलराम जी आ गया स्पॉट में कि भीम मेरा शिष्य को मार दिया है, दुर्योधन को मार दिया है, भीम को मैं वध करूंगा। तो कृष्ण बोला कि नहीं, मैंने ही बोला था उनको थाई में प्रहार करने के लिए। तो बलराम जी बोला ठीक है, आप बोले थे तो ठीक है, तुम बोले थे तो ठीक है। तो गुरु कभी कृष्ण का इच्छा के विरुद्ध नहीं जाता है, यह है गुरु का नेचर, असली गुरु का नेचर यही है। कृष्ण का अगर इच्छा है तो वही सही है। बलराम जी भीम को छोड़ दिया। तो ये बहुत सारे लीला है और भी बलराम जी का, तो यही मैं अंत कर रहा हूँ। तो बलराम जयंती में हम लोग बलराम जी से प्रे कर सकते हैं कि बलराम जी कृपा करके हम लोग का जो हार्ट में जो डिमोन्स बैठा है, सब काम क्रोध लोभ मोह का ये जो असुर सब बैठा है, बलराम जी जैसे धेनु का असुर, दिव्य गोरिल्ला का वध किया, और भी असुर का वध किया, इस तरीके से हम लोग का जो हार्ट में जो असुर सब बैठा है उसका वध करे, और हम लोग भगवान का भक्ति में स्ट्रेंथ पाए। बलराम बल देता है, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ देता है, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का भिक्षा मांग सकते हैं बलराम जी से। जय बलराम जयंती महामहोत्सव की जय। हरे कृष्ण हरे कृष्ण।